yet another new topic, which is source, message and channel factors. Obviously, the discussion that we have done would be of great use to us. जो अभी अभी हमने बात की कंज्यूमर रिस्पांस प्रोसेस जो किया उसकी हमें ज़रूरत पड़ेगी इसको समझने के लिए, और जो अभी अभी सरिता ने भी क्वेश्चन जो उठाया था कि रामदेव जी उसमें है, सोर्स है, एक पावरफुल सोर्स है, तो ऑब्वियसली इन चीज़ों के ऊपर भी अभी हम बात करने की कोशिश थोड़ी सी करेंगे कि क्या इन्फ्लुएंस सोर्स का हो सकता है, और सोर्स का इन्फ्लुएंस तो चलो होता ही होता है, बट क्या इज़ देयर सम अदर साइड ऑफ इट ऑल्सो, तो वो भी हम इसकी थोड़ी सी बात करेंगे. एंड देयर इज़ डेफिनेटली अनदर साइड ऑफ द सोर्स, राइट? एंड देन लेट अस ट्राई टू डू दैट. सो लेट अस स्टार्ट विद दिस मैन. वी नो दिस मैन, हु इज ही? माइकल जॉर्डन. सो हु इज माइकल जॉर्डन? एज अ लेजेंडरी बास्केटबॉल प्लेयर, वी ऑल नो अबाउट हिम, राइट? So there is a date which we talk about him. Can you relate this date with Michael Jordan? Anything about this date and this gentleman, not gentleman, sportsman, right? He was a core, and he was a gentleman also. He is a gentleman. On October 6th, 1993, something happened. Debut. Okay, so actually it is just opposite to that. He announced his retirement. Right? 6 October 1993 ko inhone apni retirement announce ki. Now that is a separate story, that he is among one of those players jinhone retirement ke baad fir se basketball khela. Right? 1993 mein inhone retirement ki, pata nahi 1995 ya 96 mein he again came into court and he played it. And again retired second time. And then he again played it, right? And that was for a lower level, but then he played it. So that was a shock on October 6, 1993, when he all of a sudden and came that he want to retire from professional basketball team. And when he retired, that was a shock. And why it was a shock? Because there are reasons for this. And the reasons are that, you know, we say ki ek picture jo hai wo hazaar shabd bolti hai. And this picture is speaking that. Actually, the time when he retired, he was god of basketball. Right? And this picture is speaking ki kis tarah se log jo hai pagal the. Inko dekhne ke liye, inki jo hai na khelne ki jo shamta hai uske piche. And that speaks humans were like mad about Michael Jordan as a player. Right? So one thing is in color, that is Michael Jordan for you, and everything is in black and white. So people were blindly, you know, following him, and that is speaking about it. So why was it a problem when he retired? Let us try to understand that ki hua kya ki inki retirement hui aur itni badi problem ho gayi, usko thoda samajhne ki koshish kare. Lagbhag 1980 ki baat hai, 1981 ke andar shayad ye University of South Carolina, if I am not wrong, ke andar ye gaye मास्टर्स के लिए, और इन्हें स्कॉलरशिप मिली बास्केटबॉल की वहाँ पर. एंड इन स्कूल ऑल्सो ही वॉज प्लेइंग गुड, एंड ही वॉज अ गुड प्लेयर, एंड बिकॉज ही वॉज वेरी टॉल, राइट? एंड हिज जंप इज अनपैरेलल्ड. जो एक जंप करता था, जो बास्केटबॉल में एक बहुत ज़रूरी चीज़ है, वो बड़ी अच्छी करते थे ये. एंड देन ही बिकेम पॉपुलर वेरी सून. ही वॉज गिवन स्कॉलरशिप फॉर बास्केटबॉल, ही प्लेड इट. एंड then all of a sudden what happened is 1983 के आसपास शायद इन्होंने NBA के अंदर एंट्री की, राइट? इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, इफ द नंबर इज नॉट रॉन्ग. तो उस समय एक कंपनी हुआ करती थी जो अभी भी है भगवान की दया से, नाइक, राइट? नाइक जो है 1984 में उनकी अर्निंग्स जो है वो एकदम से ड्रॉप होने लगी. They were not doing good because of this reason or that reason. And it is said कि फिर बाद में 1985 के आसपास रिबॉक ने जो है उनके मार्केट शेयर को पीछे छोड़कर लीड बना ली. एंड इट वॉज अ प्रॉब्लम फॉर नाइक कि हो क्या रहा है. और इस प्रॉब्लम को जो है इन ने जनाब ने समझा. ये थे आपके फिलिप नाइट, द मैन बिहाइंड नाइक इन दोज डेज. ही न्यू दैट देर इज़ समथिंग विच इज़ गोइंग रॉन्ग.
right? So Nike knew that company needed a jump start. We have to do something, right? Kuch karna hai abhi, kuch karna padega, otherwise toh problem ho jayegi. And this is what he says. This is what the Louis Stern from Kellogg says, ki, it is not as if advertising spokespeople just emerged. It's that these people are so significant in our lives because of the media, and that their image seems to radicate far beyond their presence as mere human beings. And ये line जो है ये हमें gravity बता रही है कि कुछ लोग हमारी ज़िंदगी में कैसे इतने प्रभावशाली बन जाते हैं media की वजह से या किसी और कारणों की वजह से, और उनकी इमेज जो है वो बहुत दूर तक जाती है. वो खाली इंसान नहीं रहते, आम इंसान नहीं रहते, वो बहुत बड़े बन जाते हैं. And Knight have actually decided something which was perhaps one of the good decisions that he can be accounted for. He have teamed up with Jordan, and he said ki, why not I sign up this man. And mind you, when he signed it, he have just started his career. Michael Jordan ne is samay apna career start hi kiya tha, because professional basketball NBA he have just started. He have played till university, he have played in school, but as a professional basketball player he was evolving. He have started his career, and many people saw and called this decision of Flip Knight as a big risk. Ki kya kar rahe hain abhi, he has started, he obviously is a very good man, he is a very good player, he will see the skies, but we should have waited for some time, but then he took a decision to sign him. तो जब ये हुआ तो अच्छा खेल रहे थे, फिर रेस्ट इज़ हिस्ट्री की किस तरह से वो बादशाह बने बास्केटबॉल के. और नाइक ने इनका पूरा फ़ायदा उठाया, जॉर्डन साहब का, और फ़ायदा उठा के इन्होंने एक अलग से अपने जूतों की सीरीज़ लॉन्च की, जिसे जो आज भी अवेलेबल है एयर जॉर्डन के नाम से. इफ़ यू नो इट, अगर आप इनकी वेबसाइट पर जाएंगे तो एयर जॉर्डन के इनके शूज़ आते हैं. And when he was doing that, in no time, Air Jordan ke jo inhone joote nikale the, they were able to sell 100,000 pairs. So now Nike was reviving, right? Nike was heavily reviving. Aur jab is tarah ka response aapka aaya, aur itne paise jo hai inhe milne lage, to they know ki he is working for us. And we took a good decision. और कोई भी अगर वो कहता हो कि आपने गलत किया, नाउ एटलीस्ट ही वॉज शटिंग हिज माउथ एट दैट टाइम. नाउ बट देर वॉज अ प्रॉब्लम ऑल्सो विच वॉज हैपनिंग. और वो प्रॉब्लम क्या हो रही थी, यू नो दिस इज द बेस्ट सेलिंग यू नो सीरीज ऑफ नाइक, एंड इट इज बींग सोल्ड बाय द नेम ऑफ जॉर्डन. एंड समथिंग स्केप्टिकल विच वॉज हैपनिंग परहैप्स वॉज दैट मे बी नाइक वॉज ओवर डिपेंडिंग ऑन Jordan, and that was not a good sign, and that is why it gave shock waves to Nike when in 1993 he announced his retirement. Where do we go from here? We are selling because of him, we are selling his name. And you know ek kahawat hai, out of sight is out of mind. Khel mein hai Jordan tab tak duniya jaanti hai use, aur jab khel mein nahi hoga to उसे दुनिया नहीं जानेगी. तो नाइक वॉज इन ट्रबल. एंड द रीजन विच माइकल जॉर्डन गेव ऑफ हिज रिटायरमेंट वॉज द डेथ ऑफ हिज फादर. 6 महीने पहले जब इन्होंने अपनी रिटायरमेंट अनाउंस की, 6 महीने पहले इनके फादर का मर्डर किया गया था. इट वॉज नॉट अ नेचुरल डेथ. एंड बिकॉज ऑफ हिज अनाउंसमेंट एंड बिकॉज ऑफ हिज एंगेजमेंट विद द गेम्स ही कुड नॉट स्पेंड टाइम विद हिज फैमिली. वो कहता था कि मैं अपनी फैमिली के साथ टाइम कभी स्पेंड कर ही नहीं पाया. और ऐसे चले गए फादर, ऐसे ही कोई और चला जाएगा, क्या करना. एंड ही अनाउंस हिज रिटायरमेंट, मे बी एज एन इमोशनल डिसीजन और वट एवर यू मे कॉल इट, बट इट डिड इट, राइट. लोगों ने कोशिश भी की कि कोई बात नहीं, लेकिन ही हैव अनाउंस्ड इट एंड नाइक वॉज इन ट्रबल. अब नाइक क्या करती, राइट. नाउ सिमिलरली समवेयर एल्स समथिंग वॉज ऑल्सो हैपनिंग. यू नो दिस मैन ऑल्सो, he's Tiger, not Tiger Zinda hai. He's Tiger Woods, the celebrity golfer, right. ये भी साथ साथ कुछ हो रहा था यहाँ भी.
अब यहाँ क्या हो रहा था, टाइगर वुड्स को जैसे कि आप जानते हैं, ये इनकी थोड़ी सी हिस्ट्री है, इसको इतिहास का शायद सबसे बड़ा इम्पैक्टफुल एंडोर्सर कहा गया है मार्केटिंग में। एक टाइम था जब इसने गोल्फ को अकेले डोमिनेट किया, 13 साल तक लगातार ही वॉज लीडर, ही वॉन 71 टूर्नामेंट्स, ही वॉज थर्ड इन ऑल टाइम कैरियर विन्स एंड ही वॉन 14 मेजर चैम्पियनशिप एंड देर वॉज नो वन परहैप्स यू नो गेटिंग टू द स्टेचर एट विच ही वॉज राइट। नाइक वंस अगेन, कम ऑन वुड्स, आई विल हैव यू नाउ, ठीक है जी। ये वो पहली कंपनी थी जब इन्होंने वुड्स को साइन किया, और साइन कब किया, नाउ यू नो हिज हिस्ट्री, बट व्हेन ही लेफ्ट स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी इन 1996, नाइक सेड कम ऑन आई विल डू इट, एंड लुक एट द डिसीजंस व्हिच नाइक वाज टेकिंग। दे साइंड माइकल जॉर्डन व्हेन ही वाज स्टार्टिंग हिज करियर, दे हैव साइंड वुड्स व्हेन ही वाज एट यूनिवर्सिटी थिंकिंग दैट ही विल बी अ ग्रेट स्पोर्ट्समैन, एंड बोथ द डील्स वर सुपर गुड राइट। दे नो कि अगर आज वुड्स को साइन करना पड़े या जॉर्डन को साइन करना पड़े तो पता नहीं कितना पैसा लगेगा, और क्या बताओ करे भी ना भी करे। एंड यू नो लुक एट दिस, द टाइम व्हेन नाइक हैव साइंड टाइगर वुड्स, दे वर नॉट इवन सेलिंग एनी ऑफ द गोल्फ इक्विपमेंट्स, वो गोल्फ बेचते ही नहीं थे। एंड एज दे हैव डन विद जॉर्डन, एयर जॉर्डन जो उन्होंने किया, जूता बनाया, ऐसे ही इन्होंने उसके साइन करने के बाद गोल्फ इक्विपमेंट्स जो है ना वो बनाना आपका शुरू किया। वो उस टाइम तक अपैरल लाइन जो है बेच रहे थे, गोल्फ के इक्विपमेंट्स वो नहीं बेच रहे थे। इनके बाद लगभग 1998 में उन्होंने अपनी सेपरेट बिजनेस यूनिट सेट की, जिसको इन्होंने कहा नाइक गोल्फ। तो इन्होंने गोल्फ क्लब्स बनाए, आपके शूज बनाए, एक्सेसरीज बनाए, और इतिहास गवाह है कि वो गोल्फ के खेल में एक नामी गिरामी ब्रांड बना, लगभग 650 मिलियन यूएस डॉलर्स एनुअल सेल्स के साथ। तो ये दो थी चीजें, टाइगर वुड्स की और आपकी माइकल जॉर्डन की। अब वुड जो थे वो भी बुलंदियों पर थे जैसे माइकल जॉर्डन, ठीक है ना। वुड जो है 100 मिलियन यूएस डॉलर्स आपके एंडोर्समेंट से कमाने लगे थे, एंड देर वर कंपनीज हु हैव साइंड वुड्स ब्लाइंडली, एक्सेंचर, जिलेट, टैग ह्यूअर, एंड यू नो लाइक नाइक, पेप्सी ने एक अलग से प्रोडक्ट लॉन्च किया था सिर्फ टाइगर वुड्स के नाम के ऊपर, गेटोरेड टाइगर उन्होंने अपने प्रोडक्ट को नाम दिया था, AT&T। दीज वर द बिगीज, द लिस्ट इज वेरी ह्यूज बिकॉज ही इज द वन हु इज सेड टाइगर वुड्स की इसने जितना एंडोर्समेंट से कमाया है शायद ही किसी ने कमाया होगा। सो दिस इज द लिस्ट, एंड परहैप्स यू नो इतिहास दोहराता है। और फिर आया 27 नवंबर 2009, टाइगर वुड्स के घर के बाहर गाड़ी में एक्सीडेंट हुआ, और एक्सीडेंट होने के बाद मीडिया में न्यूज़ गई बिकॉज टाइगर वुड वाज अगेन लाइक गॉड ऑफ गोल्फ एज वाज जॉर्डन ऑफ बास्केटबॉल। मीडिया ट्रायल हुई, और मीडिया ट्रायल में बात सच साबित हुई, बहुत सी लड़कियां और वुमेन निकल के आई जिन्होंने कहा कि यस वी आर इन्वॉल्व विद टाइगर वुड्स, और इसकी उससे इसकी इमेज जो है बहुत टार्निश हुई। एंड ही वाज आल्सो कॉल्ड एज सेक्स एडिक्ट, एंड यू विल नॉट बिलीव इट, उसको जो है एक हॉस्पिटल में भेजा गया जहाँ पर उसको ट्रीटमेंट की ज़रूरत पड़ी अपने सेक्स एडिक्शन के लिए। ये सब जब हुआ तो कंपनीज को टेंशन हुई, एक्सेंचर, पेप्सी, AT&T, अब क्या करें। एक्सेंचर ने देर नहीं लगाई, 2 वीक के अंदर अंदर उन्होंने ड्रॉप किया टाइगर वुड्स को, बिकॉज आई डो नॉट वॉन्ट टू टार्निश माई इमेज। पेप्सी ने गेटोरेड नाम का जो ड्रिंक है वो ही बंद कर दिया, AT&T ने ड्रॉप किया, टैग ह्यूअर ने इन्हें ड्रॉप किया, नाइक रिस्क है। उन्होंने कहा कि शायद अभी बाकी है मामला, तो उन्होंने देवर हिपक्स ऊपर हुई चीजें नीचे हुई। नाउ नाइक
के नाइक ने भी सोचा कि ये एक मेजर प्रॉब्लम है ऑब्वियसली, और इससे ब्रांड की इमेज भी टार्निश होती है, लेकिन वो किसी ने किसी वजह से उनके साथ फिर भी बने रहे। ये जो दो स्टोरीज हैं वो चाहे नाइक की लगा लीजिए, चाहे माइकल जॉर्डन की लगा लीजिए, एंड यू नो बिजनेस में डिसीजंस होते हैं, सोर्स को लेकर डिसीजन होते हैं, दूसरे चीज़ों को लेकर डिसीजन होते हैं, कुछ डिसीजन आपके जो हैं क्रैक करते हैं, कुछ नहीं करते। ये कहते हैं कि कन्वर्स करके शूज़ है, वो माइकल जॉर्डन को अप्रोच करता है और माइकल जॉर्डन को कन्वर्स शू पसंद आता है ओवर एंड अबव नाइक, राइट, बट स्टिल ही इज़ प्रमोटिंग नाइक, और नाइक के लिए उसने क्या कुछ नहीं किया, है ना। नाइक के जूते रूल्स के अगेंस्ट पहनकर वो कोर्ट में गया, कोर्ट मतलब अदालत वाला नहीं, कौन सा, बास्केट वाला, तो उसमें गया वो खेला, एंड नाइक हैज़ कैपिटलाइज्ड ऑन टू इट। सो व्हाट आर वी ट्राइंग टू अंडरस्टैंड हियर, दैट सोर्स हैज़ पावर, राइट, अनडाउटेडली सोर्स हैज़ पावर, एंड दिस इज सोर्स, सेलिब्रिटी सोर्स। चाहे आप सचिन तेंदुलकर की, आप योर टाइम टू से समथिंग। बैकग्राउंड में होते हैं, बट आप ये देखिए कि किस तरह का प्रोडक्ट है जो उन्हें साइन कर रहा है। द वन हु फॉलोज क्रिकेट वुड नो हु इज कोचिंग इंडियन टीम, दे नोज हु आर, इवन दे नो हु इज द हेल्थ एक्सपर्ट फॉर द टीम, उनका भी अपना है। एंड फॉर एग्जाम्पल रवि शास्त्री इज कोचिंग इंडियन टीम, हु डू नॉट नो रवि शास्त्री, रवि शास्त्री को जानते हैं हम। तो देखिए, इट इज अबाउट वट यू कैन अफोर्ड एंड वट विल वर्क बेटर फॉर यू। फॉर एग्जाम्पल NIIT जो है आज भी विश्वनाथन आनंद के साथ है, ठीक है ना। अब विश्वनाथन आनंद इज नो मोर अ चेस किंग, ठीक है ना, वो कार्ल्स मैक्सन था क्या, कार्ल्स मैक्सन इज डिफीटेड हिम, उसका जो क्राउन जो है उन्होंने लिया था वापस। सो व्हाट इज दिस, कई कंपनीज की अलग अलग वजह हो सकती हैं किसी के साथ जुड़ने की, किसी के साथ ना जुड़ने की। हो सकता है वो उतना पॉपुलर ना हो लेकिन वो उसके प्रोडक्ट के साथ इतना मैच करता हो, राइट। सो बट ऐसा नहीं है कि सोर्स जो है, अगर सेलिब्रिटी एंडोर्सर जो है वो आया है तो वो किसी हिसाब से मेल नहीं खा रहा, वो मेल खा रहा होगा, और लुकिंग एट द टारगेट ऑडियंस दिस सोर्स वुड बी मेकिंग सेंस, कोच मेकिंग। देखिए, अब आपका नाइक गोल्फ, नाइक गोल्फ के आपके जो प्रोडक्ट्स हैं दे वुड नॉट बी चीप प्रोडक्ट्स, अब कौन खरीदेगा ये, फॉलोअर ऑफ गोल्फ, राइट। तो जो फॉलो करता होगा गोल्फ को, जो खेलता होगा वो खरीदेगा, और जो खेलता होगा ही वुड नो, वो तो ये भी जानता होगा कि हु वाज द कोच ऑफ टाइगर वुड्स, उसका नाम भूल रहा हूँ, स्टीव था कि पता नहीं क्या था, वो उनके बारे में जानता होगा, हु यूज टू कोच हिम। तो अब ऑब्वियसली यू नो इट मेक्स कनेक्शंस, हैं राहुल द्रविड़ आज वो कोच है, किसी कैपेसिटी में कोचिंग कर रहा है, तो पीपल नो अबाउट हिम। Under-19 प्लेयर्स को हम लोग एडवर्टाइजमेंट में ये लोग डायरेक्ट दिखाते भी हैं, बट कोचेस को डायरेक्ट नहीं दिखाते हैं, कहीं भी मैंने ये नहीं देखा कि कोचेस को दिखाया गया डायरेक्टली एडवर्टाइजमेंट, लेकिन ऐसा नहीं है कि कोचेस को साइन नहीं किया गया, सर वो मैंने देखा है। देखिए, इसमें बहुत से रीजंस होते हैं, जैसे हम इन दिस डिस्कशन ओनली वी विल टॉक समथिंग रिलेटेड टू सोर्सेस, जैसे सोर्स की क्रेडिबिलिटी। अब हो सकता है कि कोई मेन स्ट्रीम आपके अभी मीडिया कनेक्शन में ना हो, मेन स्ट्रीम आपके ऑडियंस से कनेक्ट ना कर रहा हो, लेकिन उसकी क्रेडिबिलिटी इतनी स्ट्रॉन्ग हो। अब फॉर एग्जांपल जब आपका कैंट ने इसको हेमा मालिनी को साइन किया, हेमा मालिनी आजकल कहाँ है, वो ठीक है पॉलिटिशियन है बट शी इज़ नॉट इन मूवीज, लेकिन मे बी शी इज़ अ क्रेडिबल स्पोक्स पर्सन, ठीक है ना। एंड व्हाट शी सेज, वो शुरू में तो ईशा देओल के साथ और उनके साथ आई, उन्होंने कहा कि हम सभी घर में ये यूज़ करते हैं, तो क्रेडिबिलिटी इज़ मेकिंग सेंस, ठीक है ना। तो एक रीज़न ना होकर आपके बहुत से रीजन्स हो सकते हैं, अट्रैक्टिवनेस, क्रेडिबिलिटी, पावर सोर्स की, इन चीज़ों के बारे में हम यहाँ डिस्कस करेंगे। और इनके अलावा भी अगर आप छोड़ दें चीज़ों को, अगर आप एक दूसरा पहलू भी इस चीज़ का देखें, दूसरा पहलू इसका ये है कि आज आप यू गो टू सलमान खान, इट्स ओके टू साइन हिम, मेन स्ट्रीम सिनेमा में है, लोगों से बात कर रहा है,
But you know, for this Big Boss 1 hour show, he was charging 11 crores of rupees. एक शो के 11 करोड़ रुपए चार्ज कर रहा है वो, ठीक है जी. Now how can or someone or a company with less financial muscle power can afford him? अब वो लोग जो कि मेन स्ट्रीम में नहीं है, ऑब्वियसली वो कम होंगे. नाउ जस्ट टू गिव यू अ यू नो काइंड ऑफ एन कंपैरिजन, जो कि आगे भी मैं आपको देने वाला था, ऑन एन एवरेज कुछ टाइम पहले शाहरुख खान जो है एक ब्रांड को एंडोर्स करने के 10 करोड़ लेता था, करीना कपूर 3 करोड़ लेती थी, चंकी पांडे हो सकता है और कम लेता हूँ. बट अब बात क्या है, अगर आपको कोई क्रेडिबल लगता है और वो अफोर्डेबिलिटी वाले माहौल से आपके यहाँ फिट बैठता है, तो आप वो भी एक बहुत बड़ा जो है ना. माइंड यू, वी हैव नॉट टू फॉरगेट दिस दैट व्हाट वी आर डूइंग हेयर बाय साइनिंग सेलिब्रिटीज, वी आर डूइंग एन इन्वेस्टमेंट, एन इन्वेस्टमेंट विद अ रिस्क. इट डू नॉट हैव इमीडिएट काइंड ऑफ यू नो. हाँ, अब आप कहेंगे कि जी एयर जॉर्डन लॉन्च किया, वो एकदम से उसका तो रिटर्न आ गया, बट दैट वॉज अ रिस्क, ठीक है ना, वो एक रिस्क था. अब मैं इस क्लास में किसी के ऊपर हैविली इन्वेस्ट कर दूँ ये मानकर कि मुझे पता है हिमेश्वर आगे जाके ना बहुत बड़ा आदमी बनेगा, बट दैट इज माई फोरसाइटेडनेस, दैट इज माई रिस्क, ठीक है जी. तो एक रीजन नहीं है कि जो बैक टू द आपके ग्राउंड है उनके ऊपर भी आप जो है इन्वेस्ट कर सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन कि आप कितना फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग है, कितने मेन स्ट्रीम लोगों को साइन कर सकते हैं. जो बैक स्ट्रीम है ऑब्वियसली दे विल बी चार्जिंग लेस, एंड बट देर आर नो रूल्स टू इट, लेट मी टेल यू, देर आर एब्सोल्युटली नो रूल्स टू इट. व्हेन वी वर देयर वी हैव साइन जावेद जाफरी. जावेद जाफरी कहाँ था? जावेद जाफरी लास्ट टाइम मेन स्ट्रीम टेलीविजन में था, वो बोगी वोगी के टाइम था. बोगी वोगी देखा है आपने? हाँ, आप बहुत छोटे होंगे शायद जब बोगी वोगी आता होगा, बट वी साइंड हिम बिकॉज वी नो इफ यू अप्रोच शाहरुख, इफ वी अप्रोच समवन एल्स, इट इज गोइंग टू बी ह्यूज इन्वेस्टमेंट, है ना. जावेद जाफरी मेन स्ट्रीम में नहीं था लेकिन लोग जानते थे किसी तरह से उसे, ठीक है, तो उसको जो है साइन किया गया. सो देर कैन बी एन नंबर ऑफ रीजंस, एंड एब्सोल्युटली देर आर नो रूल्स हु शुड यू साइन, हु शुड यू नॉट साइन, और यहाँ पर कौन से रूल्स हैं. हो सकता है कि फिलिप नाइट को अपने बोर्ड को फेस करना पड़ा हो कि क्यों जॉर्डन को साइन कर रहे हो, अभी उसे प्रूव तो करने दो, राइट. सो दिस इज हाउ यू नो देर आर नो रूल्स टू इट, बट इट जस्ट हैपन्स, राइट. ओके, नाउ दिस इज समथिंग विच इज टेलिंग अस द पावर ऑफ सोर्स. एक सोर्स जो है कंपनी को बना सकता है और एक कंपनी को गिरा भी सकता है, ठीक है. और इसी सोर्स के डिस्कशन में ही हम बात करेंगे कि किस तरह से ऐसे उदाहरण हैं जिनकी वजह से कंपनी गिरी हैं. और देखिए, ये कंपनी बिजनेस कर रही है, एंड व्हेन एक्सेंचर वाज सो क्विक, विद इन 2 वीक्स उन्होंने टाइगर वुड्स को ड्रॉप किया, विद इन 2 वीक्स, इन नो टाइम. तो सीधी सी बात है, दे नो कि जितना फायदा हमें इनकी इमेज से मिलता है, उनकी इमेज से उतना हमें नुकसान भी हो सकता है, राइट. सो सोर्स हैज पावर, एंड वेयर फ्रॉम दे आर ड्राइविंग देयर पावर, जो पहली स्लाइड थी उसमें लिखा हुआ था, दे आर लार्जर देन लाइफ बिकॉज ऑफ देयर मीडिया प्रेजेंस, बिकॉज ऑफ सो मैनी अदर थिंग्स, एंड दे हैपन टू इन्फ्लुएंस आवर डिसीजंस ऑल्सो, राइट. सो विद दिस बैकग्राउंड, अंडरस्टैंडिंग द पावर ऑफ सोर्स, लेट अस टॉक ऑफ दिस पर्सुएशन मैट्रिक्स. हम इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग मॉडल की बात कर चुके हैं ट्रेडिशनल रिस्पॉन्स हायरार्की के अंदर. नाउ दिस इज बेसिकली एन एक्सटेंशन ऑफ आवर लास्ट टॉक दैट वी वर डूइंग, ये एक्सटेंशन है उसका, राइट. सो नाउ दिस एक्सटेंशन बेसिकली इज टेकिंग द रूट्स बैक फ्रॉम इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग मॉडल. मैं आपको थोड़ा सा याद दिला दूँ, जो ट्रेडिशनल रिस्पॉन्स हायरार्की मॉडल्स थे उसके अंदर ये चौथा मॉडल था, जो ये बताता था कि अगर आपको किसी को परसुएड करना है, किसी कंज्यूमर को, तो वो परसुएशन के टाइम पर किन किन स्टेप्स से होकर गुजरेगा, क्या रिस्पॉन्स उसके होंगे. ये वो वाला स्टेप है जो यू कैन सी इन द लेफ्ट हैंड साइड ऑफ योर स्क्रीन. सो दिस थिंग, राइट. ऑन टू दिस साइड ऑफ दिस इज दिस चैप्टर और दिस डिस्कशन दैट वी आर डूइंग. आवर डिस्कशन टाइटल इज सोर्स, मैसेज एंड चैनल. तो ये यहाँ पर जो है आपका लिखा हुआ, इसमें रिसीवर को ऐड किया गया और डेस्टिनेशन को जो है ऐड किया गया. व्हाट आर वी टॉकिंग ऑफ, सोर्स इज समवन हु इज गिविंग द मैसेज,
right? It can be a celebrity, it can be a common man. So we will discuss that, where should we use what. Message, you know the content which we have to deliver. ठीक है, ये content है जो हमने deliver करना है. और channel क्या है आपका, जिसके through आपका वो message deliver किया जा रहा है. Receiver is someone who is receiving it. And destination is, हो सकता है कि जिसने receive किया वो further उस message को transport करे. और ultimate destination उसका वो viewer ना बने, उससे आगे भी जो है वो आपका जा सकता है. So what this persuasion matrix is talking about, you can see on the horizontal side of it is independent variables. And these variables are independent. And why are they independent? Because they all are controllable from marketer's point of view. Ye controlled hai. You will decide who is going to be your source. You will decide what is going to be your message. You will decide what channel will you use. You will decide who is going to be your target audience. ठीक है, तो ये कहीं ना कहीं आपका controllable है. जो आपका वर्टिकल साइड में है, नाउ दिस इज द इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग मॉडल, द स्टेप्स ऑफ इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग मॉडल, कि पर्सुएशन के समय किन किन स्टेप्स से होकर एक कंज्यूमर को गुजरना पड़ेगा. तो दिस मैसेज प्रेजेंटेशन होगी, अटेंशन होगा, कॉम्प्रीहेंशन, यील्डिंग, रिटेंशन एंड बिहेवियर, दिस इज व्हाट वी हैव डन. नाउ व्हाट दिस पर्सुएशन मैट्रिक्स टॉक्स ऑफ इज, इफ यू हैव टू सीक अटेंशन ऑफ अ कंज्यूमर राइट थ्रू योर कम्युनिकेशन, you see that which one out of these would be most influential. How would you like to do that? And this is how this matrix works. So suppose source and attention, are they sharing a great relationship? So which means, are sources sufficient enough to generate attention of the viewers towards the product? What role does the message plays in seeking attention of the consumer? What role can channel play in seeking attention? What role can receiver play? What role can destination play? So what we are trying to understand here is, if you can recall and if you can remember, while doing traditional response hierarchy models, I told you very very important thing, and you should have a very tight note of it. Aur wo kya tha ki ads ka purpose sirf sell karna nahi hota, they have different objectives, and these objectives can be to seek attention of the consumer. That's it. ये भी objective हो सकता है, ये goal हो सकता है किसी भी advertising campaign का. Sell करना नहीं होता. I was giving you example, Aditya Birla Group, जब वो corporate ad बनाता है तो उसका क्या है, आपका feel, attitude, favorable attitude develop करना, वो उसका जो है. Then one might say कि ultimately it leads to sales. Yes, it leads to sales, but this is the path that we are yet to travel. आप तो बिहेवियर की सीधे बात कर रहे हो राइट, हम इस स्टेज की बात कर रहे हैं. सो दिस इज हाउ, सो यू सी दैट दीज आर डिपेंडेंट वेरिएबल्स. ये मैसेज जो है आपका डिपेंड करता है इन सारी चीजों के ऊपर. सेम वे कॉम्प्रिहेंशन डिपेंड ऑन ऑल दीज थिंग्स. सो टू मेक द थिंग्स एक्सप्लेनेटरी टू द कंज्यूमर, विच आउट ऑफ दिस वुड बी मोर बेनिफिशियल. सो इज इट द मैसेज विच इज गोइंग टू प्ले अ वाइटल रोल वाइल कॉम्प्रिहेंडिंग और वाइल मेकिंग द कंज्यूमर्स टू अंडरस्टैंड what is this product about, what is this brand about. तो ये हमने यहाँ पर तय करना है, and obviously it varies with the type of product, right? For example, for low involvement products, your source is enough to trigger a purchase. ठीक है ना, ये हम माइकल रे की बात से, हर्टबर्ग क्रुगमैन की बात जो हमने कल की थी, उससे हम इस चीज़ की जो ज़रूरत है वो समझ चुके हैं और इसके बारे में बात भी कर चुके हैं. तो ये persuasion matrix है जिसको हमें देखना चाहिए, सोर्स को यूज करने से पहले, मैसेज को यूज करने से पहले और चैनल को यूज करने से पहले. द पॉइंट इज दैट यू एज अ मार्केटर हैव टू चूज ऑल थ्री ऑफ दिस, बट यू हैव टू टेक केयर ऑफ अदर थिंग्स ऑल्सो. तो अगर आपका प्रोडक्ट ऐसा है जहां पर मैसेज एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, सो यू कैन कॉम्प्रोमाइज ऑन टू योर सोर्स, राइट. अगर आपका प्रोडक्ट ऐसा है जहां पर आपका चैनल जो है इट इज गोइंग टू क्रिएट अ लार्जर इम्पैक्ट, देन you can actually lose apart the other two things. Or if you feel that all the three things, if you can afford that all three things should be better and should be there, then you go with it, right? This is just kind of a decision which you can potentially take. Okay, now let us talk of source with that background. He is a person who is involved in communicating a marketing message. So no rocket science in it. He ek aisa insaan jo ki marketing message ko communicate karne ke liye aap use rakhte hain. कैसे सोर्स को सेलेक्ट करें? ही शुड बी नॉलेजेबल, ही शुड बी पॉपुलर, ही शुड बी फिजिकली अट्रैक्टिव, ही शुड हैव पावर टू इन्फ्लुएंस रिसीवर.
ये कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स एंड ऑब्वियसली टाइम टू से समथिंग यस वी विल टॉक ऑफ इट एंड व्हेन आई स्टार्टेड दिस डिस्कशन आई सेड कि देर इज अदर पार्ट ऑफ स्टोरी ऑफ सोर्सेस जब मैं शुरू कर रहा था तो बताया था ना कि सोर्स की एक बात है लेकिन देर इज एन अदर साइड ऑफ स्टोरी ऑफ इट ऑल्सो सो इन दैट अदर साइड ऑफ द स्टोरी वी विल टॉक ऑफ दिस एनिमेटेड कैरेक्टर्स एंड यस दीज आर सोर्सेस राइट एंड वाई दीज एनिमेटेड कैरेक्टर्स आर मेकिंग सेंस वी विल डिस्कस द रीजन्स ऑफ इट ऑल्सो ठीक है उसकी हमने बात करनी है ऑब्वियसली सो नाउ नो बुक नो टेक्स्ट नो लिटरेचर कैन एग्जॉस्टिवली टॉक ऑफ ऑल द कैरेक्टरिस्टिक्स विच शुड बी देयर इन योर सोर्स यहाँ पर तो तीन चार लिखी हुई हैं पता नहीं कौन किस चीज़ से इन्फ्लुएंस होता हो राइट और वो चीज़ वो सोर्स के अंदर जो है वो ढूंढेगा तो ये आपके कुछ काइंड ऑफ थंब रूल्स कह लीजिए कुछ भी कह लीजिए नॉलेजबल होना चाहिए पॉपुलर होना चाहिए फिजिकली अट्रैक्टिव पावर टू इन्फ्लुएंस रिसीवर ये आपके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो आपके सोर्स के अंदर होने चाहिए हर्बर्ट कैलमैन साहब ने तीन बेसिक कैटेगरीज बताई सोर्स की जो कि बहुत ज़रूरी हैं सो दैट दिस सोर्स कैन इन्फ्लुएंस द रिसीवर अगर सोर्स को इन्फ्लुएंस करना है रिसीवर को तो उसमें तीन बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स होने चाहिए नॉट टू फॉरगेट आई ऑलरेडी टोल्ड यू दीज कैरेक्टरिस्टिक्स कैन बी मैनी बट दीज थ्री आर समथिंग विच आर स्पेसिफिकली हाईलाइटेड एंड दीज आर क्रेडिबिलिटी अट्रैक्टिवनेस एंड पावर राइट सो इफ यू वुड लुक एट माइकल जॉर्डन they have power they have credibility tiger woods he have power and he have credibility right attractiveness also so these three things are what let us try to understand these things one by one what is source credibility is the extent wo had hai ye to which jahan tak the recipient jo receiver hai sees dekhta hai the source ko as having relevant knowledge ki uske paas knowledge hai skills hai experience hai और विश्वास उस पर कर सकते हैं क्योंकि ये सोर्स जो है वो अनबायस्ड और ऑब्जेक्टिव इन्फॉर्मेशन देता है दिस इज़ क्रेडिबिलिटी एंड दिस इज़ हाउ इट इज़ डिफाइंड सो इफ़ यू फाइंड समवन कि ये जो है इस पर विश्वास किया जाना चाहिए जो ये कह रहा है व्हेन सलमान खान कम्स एंड सेज मैं रिवाइटल पिछले 15 सालों से खा रहा हूँ यू आर लुकिंग एट हिज फिजिक यू आर फाइंडिंग हिम हैंडसम सो मे बी एटलीस्ट ऑन दिस एस्पेक्ट ही इज साउंडिंग क्रेडिबल टू यू And that is your own lens that you have to look at. He might be credible to you, he might not be credible to me. Right? So that depends. Kisi ke liye koi credible ho sakta hai, kisi ke liye koi credible nahi ho sakta. For example, Amitabh Bachchan is seen as a highly credible source. At least in our country. Theek hai? Usko highly credible source jo hai, mana jata hai. Sarita. जी सर जैसे रिवाइटल के साथ हुआ केस सर पहले उसकी एडवर्टाइजमेंट युवराज सिंह के था जी बीच में उसकी तबीयत खराब हुई सर उसके जस्ट बाद उसी ड्यूरेशन में रिवाइटल ने सलमान खान को साइन किया उस वक्त एक बातें चली थी अभी युवराज सिंह था उसे बीमार हो गया तो रिवाइटल सलमान खान को कैसे 15 साल से ये खा रहा है मार्केट में चीजें थी सर थी उसमें और अभी फिर उन्होंने शिफ्ट कर दिया अब कौन आ रहा है रिवाइटल में अब कोई और आ रहा है अब वो मैं भी स्किप कर रहा है मेरे में हाँ नहीं अभी कोई और आ रहा है नाउ नो मोर सलमान खान समवन एल्स हु इज कमिंग देखिए वो एड में नहीं आ रहा था हो सकता है वो पर्सनली खा रहा हो 15 साल से यू नेवर नो वी डोंट नो ठीक है ना हमें नहीं पता तो दिस इज समथिंग क्रेडिबिलिटी कि आप उस पर विश्वास कितना कर पाते हैं अगर जैसे आपने कहा कि आपको ये बात हजम नहीं हुई कि अभी तक तो युवराज खा रहा था अब सलमान खान खाने लग गया तो मैम दैट इज ऑन टू यू सो दिस इज वेयर हाउ क्रेडिबल द ऑडियंस आर फाइंडिंग दिस सोर्सेस कि उनको कितना क्रेडिबल लगता है ठीक है जी सेकंड पॉइंट टू बी टेकन केयर ऑफ इन सोर्स क्रेडिबिलिटी इज इंटरनलाइजेशन इंटरनलाइजेशन क्या होता है कि आप रिलेट करते हैं उसे अपने आप से कि हाँ ये जो बात कह रहा है ना ये बात ठीक है अमिताभ बच्चन आपको सभी को पता है कि कितने अप्स एंड डाउन्स उसकी लाइफ में आए अगर आपने उसकी लाइफ हिस्ट्री को फॉलो किया हो तो देर वॉज अ टाइम वेन ही वॉज इन ग्रेट ट्रबल आज लोग कह देते हैं यार क्या जिंदगी है इनकी मस्त ऐसी जिंदगी हो तो बात हो बट यू शुड ऑल्सो लुक एट हिज पास्ट राइट आज हम कह देते हैं कि
धीरूभाई अंबानी के बेटे क्या ऐश कर रहे हैं, यू हैव टू लुक एट द पास्ट ऑल्सो कि किस तरह से उन्होंने काम किया। सो जब ये इंटरनलाइजेशन लोग रिलेट करते हैं, लोग रिलेट ये करते हैं कि अरे ये भी तो एक दिन ट्रबल में था, जैसे मेरी ज़िंदगी में आज भसड़ चल रही है, वो इसकी में भी तो किसी दिन चल ही रही होगी, और अगर इसने उस चीज़ को ओवरकम किया है तो हम भी कर सकते हैं। तो इंटरनलाइजेशन यू रिलेट द थिंग्स एंड इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट व्हेन रेसिपिएंट्स हैव नेगेटिव एटीट्यूड। अगर आपके प्रोडक्ट के लिए नेगेटिव एटीट्यूड है ब्रांड के लिए किसी का, तो उस केस में सोर्स जो है अगर वो फेवरेबल एटीट्यूड रखता है, वो क्रेडिबल है किसी के दिमाग में, इट कैन डू वंडर्स, राइट। एंड देर इज़ अ ट्रेंड, जैसे अब सरिता वाली बात पे आते हैं, इन्होंने रामदेव जी को पकड़ा था कि किस तरह से कॉरपोरेट लीडर्स को भी स्पोक्स पर्सन आप यूज़ कर सकते हैं, राइट। एंड द ट्रेंड इज़ नॉट न्यू, अभी हम रामदेव की बात कर लें, अभी हम और लोगों की बात कर लें, लेकिन ट्रेंड पुराना है। अब अगर आप इन लोगों को जानते हैं, पहचानते हैं, तो कौन है ये, लेट्स स्टार्ट फ्रॉम फर्स्ट थिंग फर्स्ट, हु इज दिस जेंटलमैन विद वाइट हेयर्स, यू कैन नॉट डू दिस। यस विवेक, यू आर getting excited. Yes, you got it right. What's his name? Virgin Group के बारे में सुना है? हाँ? Don't tell me. Virgin Airlines, Virgin ये, Virgin वो, सब कुछ पता नहीं क्या क्या है। दूसरे शब्दों में आपके अंबानी हैं वहाँ के, right? It's a big business house. इनका नाम है रिचर्ड ब्रासमन, ठीक है जी। ये दूसरे कौन है, आकाश चौधरी। ट्रबल हो गई है ना, पहले से बता दिया। नहीं वही मैं सोचू कि सारों को नाम कैसे पता है, अब वो आ गया नाम, है ना। टेक्नोलॉजी हैज इट्स ओन लिमिटेशंस, है ना, है। हाँ तीसरे का नाम बताइए एमडीएच में आगे। वो इनका नाम बताओ ना, वो तो दुकान का नाम बताया भाई। यू आर राइट, महाशय दी हट्टी जो है वो इन्होंने अपनी दुकान का नाम रखा था, मसाले बेचते थे ये, और उसके बाद वो इतना पॉपुलर हो गया कि एमडीएच नाम से उन्होंने कंपनी खोल दी। इनका नाम क्या है, है? धर्मपाल गुलाटी भाई पता नहीं। हम तो जब इनके नाम की बात करते हैं तो वहाँ से चुनने लाते हैं, ठीक है जी। तो एमडीएच इनकी कंपनी है, जो महाशय दी हट्टी इनकी दुकान हुआ करती थी, और ये इनकी दुकान थी महाशय दी हट्टी, तो इससे इन्होंने अपनी शुरुआत करी थी। और आप रिलेट करेंगे इनसे कि अगर एक ऐसे इंसान जिनकी एक दुकान थी वो यहाँ पहुँच सकते, तो मैं भी पहुँच सकता हूँ, इसमें क्या चैलेंज है। तांगा भी था, हम ये कहते हैं बंसीलाल जी जो सीएम रहे वो ऊंट पे चने बेचते थे, है ना, सीएम बने, ठीक है जी। ऐसी स्टोरीज तो हैं, काफ़ी हैं, तो ये भी ये करते थे और आज जो हैं एड्स में आते हैं, कंपनी भी चलाते हैं। तो ये आपके क्या है, कुछ आपके एग्जांपल्स हैं जहाँ पर स्पोक्स पर्सन एज अ सोर्स यूज होना, क्योंकि वो क्रेडिबिलिटी माना जाता है, बिकॉज ही इज रनिंग द बिजनेस, ही इज अ क्रेडिबल मैन, ही इज नॉट एनी टॉम डिक एंड हैरी हु इज बीन चोजन फ्रॉम क्लाउड 9, और वो आपको उसने कुछ भी बोल दिया और पैसे के लिए वो कुछ भी बोल रहा है। सो द क्रेडिबिलिटी कम्स बाय वर्च्यू ऑफ देयर जॉब। एंड देर आर अदर एग्जाम्पल्स ऑल्सो। ली आयकोका जो है वो 60 से ज्यादा कमर्शियल्स के अंदर आया था क्रिसलर कॉरपोरेशन के लिए, सो दिस इज एन ओल्ड हिस्ट्री, ऐसा नहीं है कि अभी से ये काम शुरू हुआ है, जैसा अभी थोड़ी देर पहले ही बात कर रहे थे। डेव थॉमस जो कि फाउंडर थे वेंडीज फास्ट फूड रेस्टोरेंट के, वो 800 से ज़्यादा कमर्शियल के अंदर अपीयर हुए, और उनका नाम गिनीज रिकॉर्ड में भी है, लॉन्गेस्ट रनिंग कैंपेन बाय कंपनी फाउंडर बिटवीन 1989 टू अर्ली 2002, और भगवान ने उन्हें बुला लिया, अदरवाइज वो कंटिन्यू करते रहते, राइट। सो द हिस्ट्री इज लॉन्ग, इट इज़ नॉट अ न्यू कंसेप्ट दैट यू आर टॉकिंग अबाउट। हमारे भारत में ही हाई ऑन क्रेडिबिलिटी के एग्जांपल्स बहुत हैं। विश्वनाथन आनंद इज अ हाईली हाईली क्रेडिबल मैन, एंड परहैप्स दिस इज द रीजन दैट एनआईटी, डिस्पाइट हिम बीइंग रिप्लेस्ड बाय कार्ल्स मैक्सन एज द किंग ऑफ चेस, ही वाज स्टिल द ब्रांड एम्बेसडर ऑफ एनआईटी।
right? And perhaps at some point of time I would have shared this story with you that how and what type of man Vishwanathan Anand is. He is a very normal gentleman, and perhaps the NIIT founder knows Raji, fondly people call him. Perhaps Raji knows that he is not going to get another man like this. And in addition to that, he is actually fitting very well into the business that they are into. They are into computers, they are into education, they are into coaching institutes. It relates to brain. Chess is a brain game. Connection is huge. He was king. He is not. But it is making sense. Right? So, ye aapka credibility hai inki. And you know what? You will not find Vishwanathan Anand to be signing too many brands. And that increases the credibility also. Ye sign nahi karte. So, that is something which speaks about it. Amitabh Bachchan, we have already talked about it. He is a highly credible man because of history of his life, because of his consistent performance from that angry young man to a sophisticated and a mature old man who is still able to attract the eyeballs of the viewers. So, ye jo aapki consistency hai, to ye aapki credibility jo hai, no doubt inki banati hai. Then, as a source, you can also talk of these doctors. Yes. जैसे अमिताभ बच्चन एंडोर्स करते हैं एज ए शोर, तो उसमें ये होता है कि प्रोडक्ट के बारे में ज्यादा, जैसे मैगी है, मैगी को उन्होंने एंडोर्स किया, प्याज मसाला को एंडोर्स किया, तो उसमें सर सोर्स पे इतना मतलब अटेंशन जाता नहीं इस चीज का कि अमिताभ एंडोर्स कर रहा है क्या कर रहा है, वो कैसे मेंटेन होता है इस चीज से, ये आप मेरा ही परसेप्शन ऐसा है. नहीं देखिए, बहुत सी चीजें तो ऐसी हैं. इफ यू वुड रिकॉल आवर डिस्कशन ऑन कंज्यूमर बिहेवियर, वी एट टाइम्स डू नॉट नो what all things are impacting our mind and our purchase decisions. हमें पता नहीं चलता. You are saying कि हमें हाजमोला ध्यान है, मैगी ध्यान है, हमें अमिताभ बच्चन के ऊपर ध्यान ही नहीं जाता है. But who knows कि back to the mind वो चीज़ भी काम कर रही हो unknowingly. उसका impact कहीं ना कहीं तो होगा. दूसरे तरीके से इसे अगर हम, हाँ जी, जैसे सलमान खान को यूज कर रहे हैं डिवाइड के लिए, तो इसमें अमिताभ बच्चन का क्या रोल हो सकता है, कि हाजमोला है या मैगी है या पेन डिलीवरी अपॉइंटमेंट आता है, उसमें अमिताभ वो किस तरह से मतलब ड्रॉपिंग करते हैं, क्या मैच करते हैं. देखिए मैचिंग, अभी तो हम क्रेडिबिलिटी की बात कर रहे हैं. क्रेडिबल है जब आप, सपोज हाजमोला एक पुराना ब्रांड है, आज का ब्रांड नहीं है, वो क्रेडिबल है. अमिताभ बच्चन इज ऑल्सो अ ओल्ड फिगर, ही इज़ नॉट न्यू इन द इंडस्ट्री. वो अपना जो है स्टफ़ प्रूव कर चुके हैं. हाजमोला हैज़ ऑल्सो डन इट. मैगी इज़ ऑल्सो नॉट न्यू इन मार्केट. पीपल बिलीव अमिताभ बच्चन. सो वट ही स्पीक्स अबाउट मैगी, यू नो द मैगी फ्यूरर जो मैगी के साथ हुआ था. तो अगर अमिताभ को लोग बिलीव करते हैं तो वो मैगी के बारे में कुछ बोल रहे हैं. सो देर इट इज़ मेकिंग लॉट ऑफ सेंस, राइट? तो देखो, और अगर इन चीज़ों को भी आप हटा लें तो अमिताभ हैज़ द चरिश्मा, उसका अपना एक है, और उसका इम्पैक्ट आप जो है नेगलेक्ट नहीं कर सकते किसी भी ब्रांड की अगर वो बात करता है. और रही कनेक्शन की बात, तो कनेक्शन ऑब्वियसली ओल्ड स्टेबल क्रेडिबल ट्रस्टवर्दी हाजमोला मैगी एंड अमिताभ बच्चन, ठीक है, वो भी ट्रस्टवर्दी है, वो भी आपका ओल्ड है, प्रूव कर चुका है, और ये भी है आपका, ठीक है जी. एंड दैट इज़ वाई एक ये कहते हैं कि आई रिमेम्बर वंस इन अ कॉन्फ्रेंस समवन सेड कि अगर आपने ट्रस्टवर्दीनेस चेक करना है किसी एंडोर्सर का, तो आप ये देख लीजिए कि पब्लिक डोमेन में वो कितने उनको एंडोर्स कर रहा है. सो व्हाट डज इट मीन कि गवर्नमेंट ने उसे कितने प्रोजेक्ट्स के लिए साइन किया हुआ है उसकी ट्रस्टवर्दीनेस चेक करने के लिए. सो यू नो ही वॉज ब्रांड एम्बेसडर फॉर गुजरात टूरिज्म, ही इज ब्रांड एम्बेसडर फॉर स्वच्छता अभियान, पोलियो, टीबी. तो ये आपका क्या है, ये ट्रस्टवर्दीनेस बताता है. एंड आई समवेयर आई बिलीव दैट डिस्कशन ऑल्सो, जब वो ये कह रहे थे कि गवर्नमेंट जो है वो कमर्शियली काम नहीं करती है, कम से कम ऐसे केसेस के लिए, और वो एक ऐसे इंसान को रोपिन करने की कोशिश करती है जो कि एट लार्ज जिसका बेस हो और जिसको लोग बिलीव भी करते हैं. सो दिस इज़ अ गुड पॉइंट टू अंडरस्टैंड कि अगर गवर्नमेंट के साथ अगर वो कहता है कि दरवाज़ा बंद तो बीमारी बंद,
स्वच्छता अभियान अगर उसके ऊपर वो काम कर रहा है तो देर इज अ क्रेडिबिलिटी, देर इज अ ट्रस्ट वर्दीनेस एंड पीपल बिलीव हिम एंड दैट इज व्हाट द गवर्नमेंट इज डूइंग, ठीक है ना। तो ये आपका जो उसका ट्रस्ट वर्दीनेस है, क्रेडिबिलिटी है, दैट इज एम्पावरिंग हिम इनफ टू हैव इन्फ्लुएंस ऑफ हिज पर्सनैलिटी ऑन टू एनी वन एंड ऑन टू वट एवर ही स्पीक्स। तो उस तरह से कनेक्शन आप किसी तरीके से रिलेट कर सकते हैं। बट नाउ इसके लिए एक एक्सपेरिमेंटल रिसर्च डिजाइन की जरूरत पड़ेगी इसके असल में इफेक्ट को चेक करने के लिए। यूरन ए कैंपेन विद अमिताभ फॉर 2 years, यूरन ए कैंपेन विद कॉमनर फॉर 2 years एंड देन सी व्हाट इम्पैक्ट डज इट हैज, बट इट इज़ वेरी डिफिकल्ट टू डू। तो असल में एक बिल्कुल शब्दों के अंदर बांध के ये कहना कि कितना इम्पैक्ट है और क्या कनेक्शन है, वो तो देखिए सिद्ध नहीं किया जा सकता। एडवर्टाइजिंग के बारे में एक सबसे बड़ा मेजर चैलेंज क्या है, या कम्युनिकेशन के बारे में, कि आप ये सिद्ध नहीं कर सकते कि इस एडवर्टाइजिंग की वजह से ये हुआ है। एंड दैट इज़ वाई मे बी एट सम पॉइंट ऑफ टाइम वी विल टॉक ऑफ डैगमार अप्रोच। रसल कोले ने ये कंसेप्ट दिया था कि किसी ने कहा कि एडवर्टाइजिंग के इफेक्ट कैसे नापेंगे। अब जैसे आपने कहा कि अमिताभ बच्चन का कनेक्शन है, ये हमें क्या पता क्या कनेक्शन है, क्या इसकी वजह से कुछ हो भी रहा है फ़ायदा आजमूलक, ठीक है ना। एयर जॉर्डन का चलो सीधा सीधा एग्जाम्पल था, टाइगर वुड्स का चलो एग्जाम्पल हो गया, बट ये जो जनरल रेगुलर जो चीज़ें कैंपेन्स हैं इनका क्या उदाहरण है। तो रसल कोले ने कहा कि कैसे नापें, ठीक है ना, एडवर्टाइजिंग का इम्पैक्ट नापना बड़ा मुश्किल है, चैलेंज है ये। और इसके लिए उन्होंने कहा कि एडवर्टाइजिंग के ना गोल्स पहले से तय कर लेने चाहिए, वो डिस्कशन बाद का है। तो ऐसा कुछ कर अगर आप देखना चाहें कि अमिताभ बच्चन के आने से कितना प्रभाव पड़ा होगा हाजमोला के ऊपर, कितना नहीं पड़ा, तो वो एक रिसर्च का विषय है। बट ऑब्वियसली अमिताभ इन कंपैरिजन टू अदर्स वुड हैव एन इम्पैक्ट ऑन इट्स ऑडियंस, राइट। आप ये देख लीजिए कि किस तरह का प्रोडक्ट है हाजमोला, चलो उसकी बात करें, हाजमे के लिए, खाना खा लिया पेट भर गया, और हाजमे की दिक्कत किसको होती है, ओल्ड एज्ड, अमिताभ इज एन ओल्ड एज मैन। आप पता है हमारे दादा और चाचा और ताऊ, हमारे पेरेंट्स अभी भी कहते हैं हम तो उसकी पिक्चरें देख के बड़े हुए हैं। जिस दिन अमिताभ बच्चन किसी भी रियलिटी शो में आ जाता है तो ना वो चैनल चेंज नहीं होता, क्यों, अब ये वो डिस्कशन ये, अब अमिताभ बच्चन ऐसा दिखने लग गया, पहले कैसा था, दे कैन रिलेट, ठीक है ना। तो देखो इम्पैक्ट हमारे ऊपर भी है क्योंकि हमारी जनरेशन ने भी अमिताभ को देखा है, राइट। और हम भी कहीं ना कहीं मानते हैं, देखिए आलिया भट्ट और अमिताभ में कंपैरिजन करके देखो ना आप, ठीक है, आलिया भट्ट को जानते हैं आप, हैं। तो अगर क्रेडिबिलिटी के ऊपर, ट्रस्टवर्दीनेस के ऊपर जो है, आलिया भट्ट से सवाल पूछा गया कि भारत के प्रधानमंत्री कौन है, राष्ट्रपति कौन है, क्या बोला था उन्होंने, राष्ट्रपति पूछा था उन्होंने, क्या बोला था, शाहरुख खान शायद, पता नहीं शाहरुख खान बोला कि क्या बोला, नरेंद्र सिंह मोदी नहीं, कुछ और भी था एक था। काफी हाँ, अब वो नहीं, कुछ ऐसा भी था जहाँ से जहाँ उनसे कुछ पूछा गया, उन्होंने नाम लिया शाहरुख खान का शायद, इफ आई एम नॉट रॉन्ग। तो अब क्रेडिबिलिटी, ट्रस्टवर्दीनेस, एक आपका जो है दूसरा इंसान है जब वो आकर हरिवंश राय बच्चन जी की कविताएं पढ़ते हैं अपने फादर की, तो वो अपने ये बताता है ना कि मैंने दुनिया देखी है, ठीक है ना, और मैंने ऊपर भी देखी है दुनिया और नीचे भी से भी देखी है, तो ऑब्वियसली उसकी ट्रस्टवर्दीनेस ज़्यादा होगी इन कंपैरिजन टू दोज हु वर बोर्न विद दैट सिल्वर स्पून इन देयर माउथ। तो ट्रस्टवर्दीनेस तो नो डाउट है, और इसीलिए वो इतना चार्ज भी कर रहा है, और शायद इसीलिए वो इतना चल भी रहा है। किसको, रणवीर कपूर को ऐड के लिए, और जैसे कुछ ऐड होती है सलमान खान को आपकी वो बनियान के ऐड के लिए, लेकिन अब डिजिटल मीडिया में सलमान खान हर जगह हम फॉलो करते हैं, इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे, और वो उस जगह कुछ कपड़े भी पहन के आते हैं, और हम देखते हैं कि वो जो ऐड करते हैं उसके अलावा वो ब्रांड पहनते हैं, वही दूसरी जगह वो उस चीज को एंडोर्स कर रहे हैं। तो ये भी चीजें हमें कहीं, अरे यार ये तो ऐसे ही कुछ भी ऐड कर रहे हैं। Obviously, जब इसी में आगे डिस्कशन करेंगे, इनफैक्ट दिस इज़ वन ऑफ माई पॉइंट्स, ये स्लाइड में एक जगह मैंने लिखा है, एंड यू नो टूडे वैन कंपनीज आर साइनिंग दिस पीपल, दे आर वॉन्टिंग दैम टू लिमिट द नंबर ऑफ ब्रांड्स दैट दे कैन साइन,
ये भी जो है वो थोड़ा सा दिमाग में रखकर चलते हैं। और ये जो आप लोग बात कर रहे हैं ना, ये असल में दीज आर जेन्युइन थिंग्स, और इन चीज़ों की वजह से और कुछ और चीज़ें जो हम डिस्कस करेंगे, इनकी वजह से आपका जो सेलिब्रिटी एंडोर्सर्स जो हैं उनसे चीज़ें शिफ्ट होकर अब कहीं और जा रही हैं, राइट। ये एक बड़ा रीज़न है। इसके लीगल एस्पेक्ट्स भी हम देखेंगे, किसी ब्रांड को साइन करना उसका लीगल एस्पेक्ट क्या हो सकता है, ये भी देखेंगे कि भाई मेरे को भी साइन कर रहा है और उसको भी साइन कर रहा है, भाई ऐसा ना हो कि लक्स को भी शाहरुख ने साइन कर रखा है और जो है वो हमाम को भी साइन कर रहा है, तो वो तो दोनों जो है एक दूसरे के कंपटीशन में हैं। तो इस तरह से ये ऑब्वियसली ये कुछ हैं चीज़ें जो कि देखनी पड़ेंगी सोर्स के बारे में, और वो देखते भी हैं, ऐसा नहीं कि वो नहीं देख रहे हैं। बट द पॉइंट इज़ कि आपको डिसाइड ये करना है कि टू गो विद सेलिब्रिटी और टू नॉट गो विद सेलिब्रिटी, हम सेलिब्रिटी के साथ जाएं कि सेलिब्रिटी के साथ ना जाएं, ये आपका एक बड़ा क्वेश्चन है। और जब ये हो जाता है कि जाएं तब किसके साथ जाएं, देखिए गुड़ है उसके पास मक्खियाँ आती हैं, आज जो है कुछ लोग पॉपुलर हैं उसको हर कोई लेना चाहता है, ठीक है ना, और जो पैसे के पीछे है और जो पैसा चाहता है वो साइन भी करते हैं काफ़ी चीज़ों को, लेकिन कॉन्टैक्ट्स लिमिट भी करते हैं उनको कि आप हर चीज़ के पीछे ना जाएं। बट अब आने वाले समय में आप देखेंगे कि जो ये एंडोर्सर्स हैं स्पेसिफिकली सेलिब्रिटीज़, इसमें कुछ बदलाव होने वाला है, और बदलाव क्यों होने वाला है वो हम आगे जब इसको कंटिन्यू करेंगे इस डिस्कशन को, देन वी विल सी। जो एक शिफ्ट था वो शिफ्ट यहाँ भी एक जो है आपका आने वाला है, शायद कुछ होगा। बट आपकी बात बिल्कुल सही है कि एक ही इंसान, ऐसा भी कई बार लगता है कि बिल्कुल रिलेशन में नहीं है, कई बार हमें भी कहाँ रिलेशनशिप चाहिए होता है, आई मीन यू हैव टू अंडरस्टैंड इट नाउ, लेट अस टॉक लाइक दैट। पेप्सी की एक एड आई जिसके अंदर ये कौन है, ऋषि कपूर का बेटा, क्या नाम है, हाँ रणवीर कपूर, नहीं ऋषि कपूर का बेटा क्या नाम है, रणवीर कपूर ही ना? वो रणवीर कपूर, मैं उसको रणवीर सिंह से कंफ्यूज कर लिया मैं शायद। वो आता है पेप्सी की एड के अंदर और ऊपर से सैटेलाइट से कुछ निकल के आता है और वो नीचे आता है, कुछ भी होता है, और उसके बाद कहता है ये यंगिस्तान मेरी जान। वेयर इज कनेक्शन, कहाँ से हम सैटेलाइट, आसमान, पेप्सी, ये रिलेट कहाँ हो रही है, ये रिलेट नहीं हो रही। देखो हमें ये चीज़ भी समझनी भी होगी कि कई बार जो एडवर्टीजमेंट्स हैं वो एक दूसरे पर्पस से की जाती हैं, और वो पर्पस देखो, अब पेप्सी और कोक को कौन नहीं जानता है ना, पेप्सी और कोक तो ऐसे प्रोडक्ट हैं युगांडा के एक वनवासी कबीले के लोग भी शायद उसे जानते हों कि पेप्सी और कोक है, और आपका रिलायंस जैसा बड़ा ब्रांड है उसको नहीं जानते होंगे, ठीक है ना। तो इतना अवेयर ऑलरेडी, अवेयरनेस इतनी है, उसके लिए ऐड करने की क्या ज़रूरत है, लेकिन वो ऐड करते हैं, उसका एक पर्पज़ है। पर्पज़ क्या है कि दिमाग में बने, इवोक सेट में बना रहे आदमी, और उसके लिए उन्हें लॉजिक नहीं चाहिए, ठीक है ना। अगर सपोज यही ऐड लॉजिकल होती तो यहाँ क्या डिस्कस हो रही होती, एंड दैट गिव्स द आंसर कि जो इधर उधर, अब वो लेट अस टॉक ऑफ दैट टाटा डोकोमो, वो ऐड याद है टाटा डोकोमो की आई थी, यू नो ये कहते हैं कि टाटा डोकोमो के टाइम पे ही एयरसेल ने भी शायद लॉन्च किया था, इन दोनों के आपस थोड़ा सा आसपास की बातें थी। और बात करें कि कौन सा ज़्यादा पॉपुलर हुआ, एयरसेल ज़्यादा पॉपुलर है, उसके एयरसेल चल भी रहा है, लेकिन जो कैंपेन है उसकी वजह से टाटा डोकोमो जो है ना वो छा गया। क्यों छा गया, क्योंकि वो क्या कह रहा था, डोकोमो डोकोमो है। अब जो है विकास बात करेगा, अरे तो वो ऐड देखी क्या, कौन सी भाई, वो डोकोमो वाली, क्या था वो कह रहे डोकोमो डोकोमो, कुछ समझ नहीं आया। एंड द मोमेंट यू आर डूइंग दैट देयर जॉब इज डन, सी व्हाट इज हैपनिंग, द पॉइंट इज दैट दे वांट यू टू टॉक अबाउट इट। एक नए प्रोडक्ट के लिए तो ट्रायल जनरेशन ही ऑब्जेक्टिव है ना, और ट्रायल जनरेशन क्या है, आप उसके बारे में बात करो, वो बढ़िया सी स्टोरी लेके आते, एक जो है ना फादर और सन जो है बैठ के आपस में बात कर रहे हैं, सन कह रहा है कि देर इज सम प्रॉब्लम विद द सिग्नल, एंड देन फादर कह रहा है कि बेटा व्हाई डोंट यू ट्राई डोकोमो, टाटा डोकोमो इज अ न्यू चाइल्ड इन द टाउन, और वो बच्चा ट्राई करता है, बच्चा कहता है वाओ व्हाट अ सिग्नल, आप याद ही नहीं रखते स्टोरी को बिकॉज इट इज अ ट्रेडिशनल स्टोरी। अब वो जानबूझकर ऐसा कुछ बना रहा है कि जिसमें कोई सेंस नहीं है, नाउ यू स्टार्टेड टॉकिंग अबाउट इट एंड द मोमेंट यू आर डूइंग इट द जॉब इज डन, ठीक है ना। कई चीज़ें तो ऐसे भी तो होती है, ठीक है जी, क्योंकि हमें वो कंज्यूमर बिहेवियर वाला याद करो ना, परसेप्शन,
कंट्रास्ट है, रेगुलर जो चीज़ होती आ रही है वो ऑब्जर्व नहीं की जाएगी, लेकिन थोड़ा सा ब्रेक आ गया और एक अलग हटकर चीज़ आ गई, यू विल ऑब्जर्व इट। ठीक है, तो ओके वी विल कंटिन्यू दिस डिस्कशन और सोर्स के बारे में बात करेंगे, मैसेज के बारे में बात करेंगे और चैनल के बारे में बात करेंगे। चलिए जी, थैंक यू वेरी मच।